ओम जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जिनकी पार्वती पिता महादेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जिनकी पार्वती पिता एक दंत दयावंत चारि भुजाधारी, माथे सिंदूर सोए चूहे की सवारी। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जिनकी पार्वती पिता महादेवा। चढ़े और चढ़े मेवा, लड़ुअन का भोग लगे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जिनकी पार्वती पिता महा। अंधन को आंख देते कोड़िन को काया, बाजन को पुत्र देते निर्धन को माया। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जिनकी पार्वती पिता। दीनन की लाज रखो शंभु सुभारी, कामना को पूरे करो जग बल बिहारी। सूर श्याम शरण आए सफल की जय सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा। ओम जय शिव ओमकारा, स्वामी हरे शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव वरदांगे धारा। ओम जय शिव ओमकारा, एकानन चतुरानन पंचानन राजे। हंसासन करुणासन रसिवाहन साजे। ओम जय शिव ओमकारा, अक्षमाला वनिमाला मुंडमाला धारी। त्रिपुरारी कंसारी करमाला धारी। ओम जय शिव ओमकारा, श्वेतांबर पीतांबर बाघंबर अंगे। सनकादिक ब्रह्मादिक भूतादिक संगे। ओम जय शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव जानते अविवेका। प्रणवाक्षर के मध्य ये तीनों एका। ओम जय शिव ओमकारा, प्रभुर स्वामी जी की आरती जो कोई जन गावे। स्वामी प्रेम सहित गावे, कहतो शिवानंद स्वामी कहतो हरि हरे स्वामी। मनवांछित फल पावे। ओम जय शिव ओमकारा। श्रम सकल सुखी नृप भयऊ, निज आश्रम तापस ले गयऊ। आसन दीन स्थिर विजानी, पुनि तापसी बोले मृदुवानी। सारी थकावट मिट गई, राजा सुखी हो गया। तब तपस्वी उसे अपने आश्रम में ले गया और सूर्यास्त का समय जानकर उसने राजा को बैठने के लिए आसन दिया। फिर वह तपस्वी कोमल वाणी से बोला, वो तुम कस बन फिरऊ अकेले। सुंदर जुबाजी पर हेले, चक्रवर्ती के लक्षण तोरे। देखत दया लागे अति मोरे। तुम कौन हो सुंदर युवक होकर जीवन की परवाह न करके वन में अकेले क्यों फिर रहे हो। तुम्हारे चक्रवर्ती राजा के से लक्षण देखकर मुझे बड़ी दया आती है। नाम प्रताप भानु अवनीसा, तासु सचिव में सुनऊ मुनीसा। फिरत अहेर परे भुलाई, बड़े भाग देख उपद आई। राजा ने कहा, हे मुनीश्वर सुनिए, प्रताप भानु नाम का एक राजा है। मैं उसका मंत्री हूँ। शिकार के लिए फिरते हुए राह भूल गया हूँ। बड़े भाग्य से यहाँ आकर मैंने आपके चरणों के दर्शन पाए हैं। हम कै दुर्लभ दरस तुम्हारा, जानते हो कछु बले हो निहारा। कै मुनि तात भयऊ अधियारा, जो जन सत्तर नगर तुम्हारा। हमें आपका दर्शन दुर्लभ था, इससे जान पड़ता है कुछ भला होने वाला है। मुनि ने कहा, हे तात अंधेरा हो गया, तुम्हारा नगर यहाँ से 70 योजन पर है। निशा घोर गंभीर वन, पंथ न सुनऊ सुजान। बसऊ आज यस जान तुम, जायऊ होत बिहान। सियाराम। हे सुजान सुनो, घोर अंधेरी रात है, घना जंगल है, रास्ता नहीं है। ऐसा समझकर तुम आज यहीं ठहर जाओ, सवेरा होते ही चले जाना। तुलसी जस भव तव्यता, तैसी मिलई सहाय। आपने आवई ताई कही, ताही तहाँ ले जाए। तुलसीदास जी कहते हैं, जैसी भव्यता होनार होती है वैसी ही सहायता मिल जाती है। या तो वह तुलसीदास जी कहते हैं, जैसी भव्यता होनार होती है वैसी ही सहायता मिल जाती है। या तो वह आप ही उसके पास आती है या उसको वहाँ ले जाती है। भले ही नाथ आय सुधर सीसा, बांध तुरग तरु बैठ महिषा। नृप बहु बात प्रशंस उताई, चरण वंद निज भाग्य सराई।
हे नाथ बहुत अच्छा, ऐसा कहकर और उसकी आज्ञा सिर चढ़ाकर घोड़े को वृक्ष से बांधकर राजा बैठ गया। राजा ने उसकी बहुत प्रकार से प्रशंसा की और उसके चरणों की वंदना करके अपने भाग्य की सराहना की। पुनि बोले मृदु गिरा सुहाई, जाने पिता प्रभु करऊ डिठाई। मोहि मुनीष सुत सेवक जानी, नाथ नाम निज कयऊ बखानी। फिर सुंदर कोमल वाणी से कहा, हे प्रभु आपको पिता जानकर मैं डिठाई करता हूँ। हे मुनीश्वर मुझे अपना पुत्र और सेवक जानकर अपना नाम धाम विस्तार से बतलाइए। तेहि न जान नृप नृपहि सुजाना, भूप सुहृदय सु कपट सयाना। बैरी पुन छत्री पुनि राजा, छल बन कीन चयई निज काजा। राजा ने उसको नहीं पहचाना, पर वह राजा को पहचान गया था। राजा तो शुद्ध हृदय था और वह कपट करने में चतुर था। एक तो बैरी, फिर जाति का क्षत्रिय, फिर राजा। वह छल बल से अपने काम बनाना चाहता था। समुझ राज सुख दुखित आराती, आवा अनलिव सुल गई छाती। सरल वचन नृप के सुनि काना, भय सवारे हृदय हर्षाना। वह शत्रु अपने राज्य सुख को समझ करके स्मरण करके दुखी था। उसकी छाती को मार के आवे की आग की तरह भीतर ही भीतर सुलग रही थी। राजा के सरल वचन कानों से सुनकर अपने बैर को याद कर वह हृदय में हर्षित हुआ। कपट भूर वाणी मृदुल बोले जुगति समेत, नाम हमार विखारे अब निर्धन रहे निकेत। सियाराम। वह कपट में डुबोकर बड़ी युवती के साथ कोमल वाणी बोला, अब हमारा नाम बेकारी है, क्योंकि हम निर्धन और अनिकेत घर द्वारहीन हैं। के नृप जे विज्ञान निधाना, तुम सारी के गलते अभिमाना। सदा रहे अपना पो दुराई, सद कुशल को वेश बनाए। राजा ने कहा, जो आपके हृदय विज्ञान के निदान और सर्वदा अभिमान रहित होते हैं, वे अपने स्वरूप को सदा छिपाए रखते हैं। राजा ने कहा, जो आपके हृदय विज्ञान के निधान और सर्वदा अभिमान रहित होते हैं, वे अपने स्वरूप को सदा छिपाए रहते हैं, क्योंकि कुवेश बनाकर रहने में ही सब तरह का कल्याण है। प्रकट संवेश में मान होने की संभावना है और मन से पतन की। तेई ते कयई संत श्रुति तेरे, परम कंचन प्रिय हरि तेरे। तुम समदन भिखारी, अगेया हो तो विरंच शिवई संदेहा। सिया राम जय राम जय जय राम, सिया राम जय राम जय जय राम। ऐसे तो संत और वेद पुकार कर कहते हैं कि परम और पीछे सर्वदा अहंकार, ममता और मान रहित ही भगवान को प्रिय होते हैं। आप सभी के निर्धन भिखारी और गृहहीनों को देखकर ब्रह्मा और शिव जी को भी संदेह हो जाता है कि वे वास्तविक संत हैं या भिखारी। जोश सोच तब चरण नमामि, मुँह पर कृपा करऊ अब स्वामी। सहज प्रीत भूपति के देखी, आप विजय विश्वास विशेषी। आप जो हो सो अर्थात जो कोई वो, मैं आपके चरणों में नमस्कार करता हूँ। हे स्वामी, अब मुझ पर कृपा कीजिए। अपने ऊपर राजा की स्वाभाविक प्रीति और अपने विषय में उसका अधिक विश्वास देखकर सब प्रकार राजई अपनाई। बोलेऊ अधिक स्नेह जनाई, सुन सती भाऊ कहऊ मई पाला। यहाँ वसत बीते बहु काला। सब प्रकार से राजा को अपने बस में करके अधिक स्नेह दिखाता हुआ वह कपट तपस्वी बोला, हे राजन सुनो, मैं तुमसे सत्य कहता हूँ, मुझे यहाँ रहते बहुत समय बीत गया। अब लगे मोहि न मिले को, मैं न जना बहु काऊ। लोग मान्यता अनल समो, कर तप कानन दाहु। सिया राम। अब तक ना तो कोई मुझसे मिला है और ना मैं अपने को किसी पर प्रकट करता हूँ, क्योंकि लोक में प्रतिष्ठा अग्नि के समान है, जो तपस्वी वन को भस्म कर डालती है। तुलसी देख सुवेश भूलई, मूल न चतुर नर। सुंदर के कई पेख वचन, सुधा समझने आई। तुलसीदास जी कहते हैं, सुंदर वेश देखकर मूढ़ नहीं, मूढ़ तो मूढ़ ही है, चतुर मनुष्य भी धोखा खा जाते हैं। सुंदर मूढ़ को देखो, उसका वचन तो अमृत के समान है और आहार सांप का है। ताते गुपति रहु जग माई, हरि तज किमप प्रयोजन नाई। प्रभु जानत सब विनय जनाई, कहु भवन सिद्धि लोक रिझाई। कपट तपस्वी ने कहा, इसी से मैं जगत में छिपकर रहता हूँ, श्री हरि को छोड़कर किसी से कुछ भी प्रयोजन नहीं रखता। प्रभु तो बिना जनाए ही सब जानते हैं, फिर कहो संसार को रिझाने से क्या सिद्धि मिलेगी।
तुम सुज सुमति परम प्रिय मोरे, प्रीत प्रतीत मोहि पर तोरे। अब जो तात दुरावऊ तो ही, दारुण दोष घटई अति मोही। तुम पवित्र और सुंदर बुद्धि वाली हो, इससे मुझे बहुत ही प्यारे हो, और तुम्हारी भी मुझ पर प्रीति और विश्वास है। हे तात, अब यदि मैं तुमसे कुछ छिपाता हूँ तो मुझे बहुत ही भयानक दोष लगेगा। जिम जिम तापस कथई उदासा, तिम तिम नृपई उपजु पेश्वासा। देखा स्वय बस क्रम मन वानी, तब बोला तापस भग ध्यानी। ज्यों ज्यों वह तपस्वी उदासीन की बातें कहता था, त्यों राजा को विश्वास उत्पन्न होता जाता था। जब उस बगुले की तरह ध्यान लगाने वाले कपटी मुनि ने राजा को परम मन और वचन से अपने बस में जान, तब वह बोला, नाम हमारे एक तनु भाई, सुन नभ बोले सुन निरुनाई। गए नाम कर अरत बखानी, मोहि सेवक ते आपन जानी। हे भाई, हमारा नाम एक तनु है। यह सुनकर राजा ने फिर सिर नवाकर कहा, मुझे अपना अत्यंत अनुरागी सेवक जानकर अपने नाम का अर्थ समझाकर कहिए। आदि सृष्टि उपजी जवई, तब उत्पत्ति भय मोर। नाम एक तनि हेतु तेहि, दे अनदरी बहोर। सिया राम। कपटी मुनि ने कहा, सब जब से पहले सृष्टि उत्पन्न हुई थी तभी मेरी उत्पत्ति हुई थी, तब से मैंने फिर दूसरी देह नहीं धारण की, इसी से मेरा नाम एक तन्नु है। जन आचरज करहु मन माही, सुत तप ते दुर्लभ कछु नाहि। तप बल ते जग सृजई विधाता, तप बल विष्णु है परित्राता। हे पुत्र, मन में आश्चर्य मत करो, तप से कुछ भी दुर्लभ नहीं है। तप के बल से ब्रह्मा जगत को रचते हैं, तप ही के बल से विष्णु संसार का पालन करने वाले हैं। तप बल शंभु करई संहारा, तप ते अगमन कछु संसारा। भयउ नृपई सुने अति अनुरागा, कथा पुरातन कहे सुलागा। तप ही केवल से रुद्र संहार करते हैं। संसार में कोई ऐसी वस्तु नहीं जो तप से न मिल सके। यह सुनकर राजा को बड़ा अनुराग हुआ। तब वह तपस्वी पुरानी कथाएं कहने लगा। कर्म धर्म इतिहासे अनेका, करई निरूपण विरत विवेका। उद्भव पालन प्रलय कहानी, कैसे अमित आचरज बखानी। जय राम जय राम जय जय राम। कर्म धर्म और अनेकों प्रकार के इतिहास कहकर वह वैराग्य और ज्ञान का निरूपण करने लगा। सृष्टि की उत्पत्ति, पालन, स्थिति और संहार, प्रलय की अपार आश्चर्य भरी कथाएं उसने विस्तार से कही। सुनो महीपतापस बस भयऊ, आपन नाम कह तब लयऊ। कह तापस नृप जानऊ तोहि, कीन्हु कपट लाग फल मोहि। राजा सुनकर उस तपस्वी के वश में हो गया और तब वह उसे अपना नाम बताने लगा। तपस्वी ने कहा, राजन, मैं तुमको जानता हूँ, तुमने कपट किया वह मुझे अच्छा लगा। सुनो महिष नीति जह तह नाम न कहे नृप मोहि। तोहि पर अत प्रीत सोई, चतुरता विचार तब सियाराम। हे राजन, सुनो, ऐसी नीति है कि राजा लोग जहाँ तहाँ अपना नाम नहीं कहते। तुम्हारी वही चतुराई समझकर तुम पर मेरा बड़ा प्रेम हो गया है। नाम तुम्हारे प्रताप दिनेशा, सत्य केतु तब पिता नरेशा। गुरु प्रसाद सब जाने राजा, कहे न आपन जाने अकाजा। तुम्हारा नाम प्रताप भानु है महाराज। सत्य केतु तुम्हारे पिता थे। हे राजन, गुरु की कृपा से मैं सब जानता हूँ, पर अपनी हानि समझ कर कहता नहीं। देख तात तब सहज सुधाई, प्रीत प्रतीत नीति पुनाई। उपजी परी ममता मन मोरे, कयऊ कथा निज पूछे तोरे। सिया राम जय राम जय।